हेलो गाइस, कैसे हो? आज का दिन तो मेरा बहुत ख़राब रहा क्योंकि रात में मैं रात भर नहीं सो पाई। मेरा एसी ख़राब हो गया था। मेरा बाबू भी नहीं सो पाया। उसको तो इतना गर्मी लग रहा था, क्या बताएं, बहुत रो रहा था। उसके बाद मैं सिवाना उसके बाद मैं बाहर थोड़ा गए क्योंकि मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड करवाना था। फिर वहीं पे मम्मी का घर है पास में, तो सोची कि जाके बाबू से मिल कर आती हूँ। ये देखिए क्या कर रहा है, मम्मा के साथ सो रहा है। फिर मैं घर आई तो बहन बोली कि चिप्स छानते हैं, चलो चिप्स खाते हैं। तो मैंने चिप्स